क्या तुमने कभी सोचा कि जब हम उंगलियों को ऐसे खींचते हैं तो ये आवाज कहाँ से आती है? अगर तुम भी यही सोचते हो कि ये आवाज हड्डियों से आती है तो तुम गलत हो। दरअसल हमारे हड्डियों के ज्वाइंट में एक चिपचिपा लिक्विड होता है जिसे सिनोवल फ्लूइड कहा जाता है। अगर ये फ्लूइड हमारे उंगलियों के ज्वाइंट्स में ना हो तो हमारे उंगलियों में दर्द और फ्रिक्शन पैदा हो सकता है। ये बिल्कुल गाड़ी के इंजन ऑयल की तरह काम करता है। इस फ्लूइड में गैसेस जैसे CO2, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन घुली होती है और जब हम उंगलियों को खींचते हैं या मोड़ते हैं तो इन ज्वाइंट्स के अंदर छोटे छोटे बबल्स बन जाते हैं और फिर जब हम उंगलियों को खींचते हैं तो यही बबल्स फूट जाते हैं जिससे हमें ऐसी आवाज सुनाई देती है।